सब ध्यान से सुनो, हमें तुम सबसे बहुत जरूरी बात करनी है। हम हैं जेड एम्परर, इस ब्रह्मांड के रचयिता और सारे अमर जीवों के राजा। हम एक लंबे समय के बाद एक शानदार दावत देंगे, हमारी पिछली दावत के पूरे 1 हफ्ते बाद। सुनकर खुश हो गए ना? हाँ, बहुत खुश हुए। तो बैठने के प्रबंध की बात करते हैं। अमर वालों को सबसे आगे मेरे पास बिठाना, छोटे मोटे देवताओं को पीछे रसोई के पास, और कौन है वो दुष्ट? एक बेकाबू बंदर अपनी आंखों से रोशनी के बाण चला रहा है। छोटा बच्चा है, खेल रहा होगा महाराज।